अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। गाइस, दिस इज मी रिजवान खान, वेलकम बैक टू आवर चैनल टेक रिजवान। दोस्तों, आज की वीडियो बताने वाला हूँ जूसर मिक्सर कैसे रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये मेरे पास जूसर मिक्सर है। दोस्तों ये बटन तो फ्रेंड देख सकते हैं। तो फ्रेंड इसको करते हैं हम, इसके स्क्रू जो है वो खोल लेते हैं। पहले देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। चलिए दोस्तों इसको उठा लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं जैसे मैं इसको पावर ऑन करता हूँ, देखो फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम आ रही है इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। पहले पावर ऑन ऑफ करते हैं इसका। जब इसको हिलाते हैं तब ये चल पड़ती है, नहीं तो फिर अदरवाइज ऐसे ही हो जाती है। दोस्तों इसके सबसे पहले हम कार्बन चेक करते हैं। यहाँ पे कार्बन लगे होते हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे 2, यहाँ पे, और ये कार्बन है दोस्तों। फ्रेंड देख सकते हैं एक ये कार्बन ये पे खत्म है। और फ्रेंड देख सकते हैं खत्म। दोस्तों देख सकते हैं ये बिल्कुल खत्म है दोस्तों। मैं अभी बाजार से, तो फ्रेंड देख सकते हैं ये नए कार्बन है, इसी को हम डालने वाले हैं आज की वीडियो में। फाइनल तो दोस्तों हमारे जो कार्बन है वो लग चुके हैं। अब इसको करते हैं एक बार टेस्ट। ओके सो गाइस, फाइनल हो गई हमारी। और इसके बाद अब इसको करते हैं दोस्तों। ये एक फ्यूज लगा रखा है मैंने, अब सोची का पता नहीं क्या लगा रखा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने घर पर एक जूसर मिक्सर रिपेयर कर सकते हैं।
दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को कैसे लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।